दोस्तों अगर आप भी ऐसी बर्ड बनाना चाहते हैं जो कि इस तरह उड़े और बिल्कुल ओरिजिनल लगे तो बनाना बहुत आसान है। इस वीडियो में आप इजीली सीख जाओगे। सबसे पहले पेपर को इस तरह से फोल्ड कर लें, उसके बाद साइड से आपने ऐसे फोल्ड करना है। यहाँ से इस तरह मोड़ने के बाद इसे ओपन करके पीछे से ऐसे घुमाएं। इसके बाद ऐसे फोल्ड करने के बाद यहाँ से इस तरह करने के बाद ये बनकर बिल्कुल तैयार है। अब इसे पीछे से आपको हल्का सा फोल्ड करना है और अब आपको इसे थ्रो करना है। Likey